अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि आप किस तरह से नेशनल कंप्रेसर के रिले को चेक कर सकते हैं और किन किन तरीकों से चेक कर सकते हैं और किस तरह चेक कर सकते हैं ये मैं बताऊंगा। सबसे पहले जो इस प्रैक्टिकल में मटेरियल इस्तेमाल हो रहा है वो है रिले नेशनल, और जो टूल इस्तेमाल हो रहे हैं जिससे रिले को हम चेक करेंगे वो है मल्टीमीटर, बमा प्रॉब और सीरीज लैंप बमा टेस्ट कॉर्ड। चलो दोस्तों, अब मैं प्रैक्टिकल की तरफ चलता हूँ। आपको बताता हूँ कि आप नेशनल रिले को डिजिटल मीटर से किस तरह चेक कर सकते हैं। नेशनल रिले दो तरह की होती हैं, करंट मैग्नेट कैपेसिटर टाइप होती है और करंट मैग्नेट रिले नॉन कैपेसिटर टाइप होती है। तो सबसे पहले मैं आपको नॉन कैपेसिटर टाइप रिले मीटर की मदद से चेक करके दिखाऊं। मीटर लिया, से प्रॉब्स लगाई और सिलेक्टर स्विच को ओम की रेंज पर कर लिया और करंट मैग्नेट रिले नॉन कैपेसिटर टाइप लिया। दोनों प्रॉब्स को रिले के ऊपर लिखे हुए पॉइंट SM पर दोनों प्रॉब्स को लगाया। मीटर पर रेजिस्टेंस नहीं शो हुई तो प्रॉब लगे ही रहने दिया और उसको रिले को उल्टा दिया। जब उल्टाया तो मीटर पर रेजिस्टेंस शो हुई 00 या कोई डिजिटल नंबर शो हुए। इससे साबित हो गया कि ये रिले ठीक है। इसके बाद मैं अब आपको करंट मैग्नेट कैपेसिटर टाइप मीटर की मदद से चेक करके दिखाता हूँ कि आप किस तरह से इसे चेक कर सकते हैं। रिले को लिया, SM पॉइंट इस पर लिखा भी होता है। अगर आपके पास कैपेसिटर है तो आप कैपेसिटर लगा लें। 2 पॉइंट्स होते हैं इस पर, एक L पॉइंट पर लगाना है और एक पर 2 लिखा होगा। तो अगर आपके पास कैपेसिटर नहीं है तो आप इन दोनों पॉइंट को आपस में वायर की मदद से, तार की मदद से जोड़ दें इन दोनों पॉइंट को। फिर प्रॉब्स को SM पॉइंट पर लगाएं और इसी तरह पहले जैसे कि हमने किया था इसे भी प्रॉब्स लगे ही रहने दिया और इसे भी उल्टा दिया। तो प्लंजर नीचे की तरफ हुआ और दोनों पॉइंटों को शॉर्ट कर दिया तो मीटर पर रेजिस्टेंस शो हो गई, जिससे साबित हो गया कि ये भी रिले दुरुस्त है, ठीक है, आप इसे इस्तेमाल कर सकते। अब मैं आपको दोस्तों नेशनल रिले को सीरीज लैंप से किस तरह चेक आप कर सकते हैं ये बताता हूँ। करंट मैग्नेट रिले नॉन कैपेसिटर टाइप और करंट मैग्नेट रिले कैपेसिटर टाइप, ये दोनों मैं आपको सीरीज लैंप की मदद से चेक करके दिखाता हूँ कि आप किस तरह से आप भी इसे किस तरह चेक कर सकते हैं। तो सीरीज लैंप लिया, उसे टेस्ट कार्ड लगाई शू में और ऑन कर लेना है इसे सीरीज लैंप को। इसके बाद रिले ली करंट मैग्नेट नॉन कैपेसिटर टाइप और दोनों टेस्ट कार्ड को रिले के SM पॉइंट पर लगाया तो बल्ब रोशन नहीं हुआ। जब हमने टेस्ट कार्ड के लगे ही रहने दिया और उसे उल्टाया रिले को तो लैंप रोशन हो गया। इससे साबित हो गया कि ये रिले ठीक है। इसी तरह अब मैं आपको कैपेसिटर टाइप रिले चेक करके सीरीज लैंप की मदद से बताता हूँ। रिले ली, उस पर कैपेसिटर लगाया। अगर आपके पास कैपेसिटर है तो आप कैपेसिटर लगा लें, अगर कैपेसिटर नहीं है तो आप इन दोनों पॉइंट को तार की मदद से जोड़ दें। इसके बाद टेस्ट कार्ड को SM पॉइंट में टेस्ट कार्ड को लगाया और फिर वैसे ही जैसे कि पहले हमने किया इसे भी उल्टा देना है। तो जब प्लंजर नीचे होगा, इसमें प्लंजर होता है जो जब नीचे होता है तो वो दोनों पॉइंट्स को आपस में जोड़ देता है, इससे बल्ब रोशन हो जाता है। उल्टाया तो बल्ब रोशन हो गया। इससे साबित हो गया कि ये करंट मैग्नेट कैपेसिटर टाइप रिले ठीक है। आप भी दोस्तों किसी भी कंप्रेसर की रिले को आप सीरीज लैंप और मीटर की मदद से इस तरह से चेक कर सकते हैं।